तो दुनिया में हर कोई कभी भी कहीं भी छींक देता है। सिर्फ इंसान ही नहीं, कुत्ते बिल्लियों जैसे कुछ जानवर भी छींकते हैं। पर क्यों, हम छींकते ही क्यों है? तो आओ चलो जानते हैं। तो मैं हूँ साइंटिफिक बॉय, लेट्स एक्सप्लोर। तो अगर आपका आंसर ये है कि नाक के अंदर की परेशानियां और कचरे से छुटकारा पाने के लिए हमें छींक आती है, तो आप सही हो, पर आंशिक रूप से। तो साइंटिस्ट भी लंबे समय से छींक के बारे में सोच रहे हैं, जिसे टेक्निकली स्टेरन्यूटेशन भी कहते हैं, जो कि एक रिफ्लेक्स है। जब परेशानियां जैसे धूल, जर्म्स और डस्ट हमारे नाक में जाते हैं, तो इससे छुटकारा पाने के लिए दिमाग एक सिग्नल भेजता है, और यही सेम सिग्नल तब भी सेंड होता है जब नाक में से घी टपकने वाला होता है। तो ये सिग्नल एक गहरी सांस के लिए ट्रिगर करता है, जिसे लंग्स थोड़े मोमेंट के लिए रुक जाते हैं। तो जब भी हम सांस को रोके हुए होते हैं, तब हमारी छाती की मांसपेशियों में जकड़ और दबाव बढ़ता है, और हम जोरों से सांस लेते हैं, जो छींक के रूप से बाहर आती है। तो ये सवाल का छोटा और सही जवाब है, लेकिन 2012 की FASCB की स्टडीज में छींक के बारे में बताया था। और ये सब होता है सीलिया से, जो छोटे बाल जैसे होते हैं, जो नोज और साइनसिस को रेखांकित करते हैं। तो स्टडीज में पेंसिल्वेनिया यूनिवर्सिटी में एक छोटी नाक विकसित की। उसमें स्वस्थ एडल्ट्स के नोस्ट्रिल्स के सेल्स लिए और उन्हें इंक्यूबेटर में तब तक ग्रो किए गए जब तक कि वो सेल्स साइनस में एक प्रकार की लाइन नहीं बनाते, जो सीलिया द्वारा होता है। फिर साइंटिस्ट ने छींक के नकल के लिए उसमें एक प्रकार की हवा फेंकी, तो ये देखा गया कि हवा ने सीलिया को ट्रिगर किया, जो हमारे नोज में होता है और छींक का कारण बनता है। ट्रिगर हुई सीलिया झाड़ू की तरह काम करती है, जो बेसिकली नाक के एनवायरनमेंट को रीसेट करती है। तो सीलिया कचरे को लात मार के हमारे नाक को साफ करती है, राइट? तो जब भी हमारा नाक कुछ कचरे को होने का फील करता है, तो ट्राइगोमिनियल क्रेनियल नर्व्स के माध्यम से वेंट्रोमीडियल स्पाइनल ट्राइगेमिनियल न्यूक्लाई और पोंटोमेड्यूलरी लेटरल रेक्टिकुलर फॉर्मेशन में एक सिग्नल जाता है, जिसे हम आसान भाषा में छींक का केंद्र भी कह सकते हैं। और जैसे कि मैंने बताया कि यह सिग्नल आंख, मुंह और छाती को पकड़े रखता है और हमें जोरों से छींक आती है। तो छींकना अच्छा है, क्योंकि वो हमारे नाक को साफ करता है, राइट? तो कमेंट करके ये बताओ कि दिन में आपको कितनी बार छींक आती है, और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। और ऐसे ही क्यूट से वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना। तो मुझे भी छींक आ रही है, अच्छी।